अस्सलाम वालेकुम सब भाई, कैसे खरीद से होंगे। ये हमने पंप का कनेक्शन दिया है। ये वॉश बेसिन है, ये हमारा वॉशरूम है, ये शावर का, ये गैस का बहुत ही है। इधर फ्लश है, छोटा सा वॉशरूम गराज का। गैस गर्म और ठंडा 32 ml मेन सप्लाई। ये हमारा ओपन एरिया, इंस्टीजर लिया, लॉन्ड्री इधर से मेन लेने ऊपर गई 32 ml की। ये दूसरा वॉशरूम, इधर से एंट्री, कमोड, शावर और वेंटी, इधर सीट, फ्लश टैंकी। और इधर हमारा काम हो रहा है, अभी हुआ नहीं है। इधर लॉन्ड्री आएगी, इधर गीजर आएगा और ये वॉशरूम, ये फिटिंग पड़ी हमारी और ये कर रहे हैं। सामने वेंटी हो गई, इधर शावर एरिया, इधर सीट हो गई। इधर अभी रहता है काम करने वाला गीजर। इधर सिंक आ जाएगा किचन का, इधर गैस का काम आएगा।